जंगल में एक गरीब लड़की रहती थी। उसका एक चिड़िया से गहरा लगाव था। जब चिड़िया गर्भवती हुई तो उसने पेड़ पर घोंसला बनाया और लड़की ने नीचे तंबू लगाकर वहीं रहना शुरू कर दिया। जल्द ही चिड़िया के बच्चे हुए। एक दिन एक काला नाग घोंसले में घुस आया और बच्चों को निगलने लगा। बच्चे जोर जोर से रोने लगे। तभी माँ चिड़िया पहुंची और नाग से भिड़ गई। तभी लड़की भी दौड़कर आई और दोनों ने मिलकर नाग को मार डाला। उस दिन से लड़की और चिड़िया की दोस्ती और भी गहरी हो गई। अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में आई लव मॉम जरूर लिखें।